ಡೈರೆಕ್ಷನ್ಗೆ ಫಸ್ಟ್ ತನಿಖೆ ಅವರು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ನಾಯಿ ನೇಚರಿಗೆ ಅವರೇ ಫಿಲಿಮ್ ಕಾಪು ಫಿಲ್ಮ್ ಫಿಲ್ಮ್ ಡೈರೆಕ್ಷನ್ಗೆ ಅಂತ ಈಗ ನಾವು ರಿಚಿ ಮೇಲೆ ದೋಸ್ತು ಬಹುತ್ ರಿಸ್ಕ್ ಕರ್ಕೆ ಸ್ಟೋರಿ ಕರ್ಕೆ ಭಾಳ ಟ್ರೈ ಕಿಯಾ ಸರ್ ಇಸ್ಕೆ ಲೇ ಮೇರಾ ಪಾಸ್ ಆಗೆ ಬೋಲಾ ಥಾ ಮೈ ಐಸಾ ಪ್ಲಾನ್ ಕರ ರಹಾ ಥಾ ಪ್ಲಾನ್ ಕರ ಮೈ ಇಂಡಿ ಮೇ ಖಡಾ ಬೋಲಾ ಸರ್ ಮೈ ಬೋಲ್ ದಿಯಾ ಸರ್ ಮೈ ಬಹುತ್ ಅಚ್ಚಾ ಸಪೋರ್ಟ್ ಕಿಯಾ ಥಾ लेकिन वो स्टोरी बहुत अच्छी है लेकिन इसके लिए सॉन्ग्स बड़ी बड़ी अच्छी है सॉन्ग्स इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि हिंदी में इतना प्लान करके हिंदी में अभी मार्केट बहुत बड़ी है लेकिन कनाडा में साउथ बड़ी बड़ी फिल्म आया था इसलिए बहुत बढ़िया हिंदी में अभी आए तो हिंदी में स्टार हो देखने के लिए बड़ा अच्छी बोल रहा हूँ उसके अच्छा अच्छा फिल्म है देखने के लिए कंटेंट भी बहुत अच्छी है स्टोरी भी बहुत अच्छी है सॉन्ग्स भी बहुत अच्छी है मैं इसके सपोर्ट करते हैं मैं डायरेक्शन किया तो मैं डायरेक्शन स्टाफ करके इसके सपोर्ट किया था इसका भी सपोर्ट करके भी आया था ओके बहुत अच्छी है सब लोग सपोर्ट करना चाहिए फैन से आपके सॉन्ग को लेकर और आपकी आने वाली प्लीज़ सपोर्ट प्लीज़ सपोर्ट अवर मूवी टीम अच्छा गाना है सर प्लीज़ सपोर्ट थोड़ा रीच करने का सपोर्ट करो सर क्योंकि क्योंकि अच्छा अच्छा गाना है सर प्लीज़ कनाडा से इधर आके कुछ करना ऐसा देख रहा हूँ इसके लिए थोड़ा सपोर्ट देखिए लास्ट टू ईयर इज बीन गुड फॉर कनाडा फिल्म इंडस्ट्री या या सर सो व्हाट डू यू थिंक अबाउट दैट कैसे आप देखते हैं इस चीज़ों को इट इज समथिंग ब्यूटीफुल नो सर कनाडा इंडस्ट्री इज गोइंग लाइक समथिंग बिगर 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 के जी एफ कांतारा चार्ली 777 दे डूइंग समथिंग बिगर बिगर बिजनेस बड़ी बड़ी फिल्म आ रहा है ये सोना निगम सर का एक सॉन्ग है मैं बहुत फैन है ये सॉन्ग जैसा कि और रिलीज की वेटिंग है इट इज अ डब इट्स अ कैंडिडेट फॉर रिची हां हां सर हां सर हाउ डू यू लाइक दिस सर फर्स्ट वील कन्नड़ हिंदी उसके बाद वील डब फॉर अदर लैंग्वेज प्लीज सपोर्ट करो सर ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ ದಯವಿಟ್ಟು ನೋಡಿ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿ ನಮ್ಮ ಕನ್ನಡ ಸಿನಿಮಾ ಸಾಂಗ್ ಒಂದು ಬಾಂಬೆಯಲ್ಲಿ ಬಂದು ಬಿಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ ದಯವಿಟ್ಟು ಎಲ್ಲ ನೋಡಿ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿ ತುಂಬ ಖುಷಿಯಾಗುತ್ತೆ ಒಂದು ಕನ್ನಡ ಸಾಂಗ್ ಹಿಂದಿ ಸಾಂಗ್ ಡಬ್ ಮಾಡಿ ಅದು ಹಿಂದಿ ಸಾಂಗ್ ತಾನೇ ಫೀಲ್ ಆಗ್ತಿದೆ ಸೊ ಅದು ನಮ್ಗೆ ತುಂಬ ಖುಷಿಯಾಗುತ್ತೆ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಟೀಮು ವೆಂಕಟೇಶ್ ಅಣ್ಣ ಕಲಿಗೌಡರು ನಮ್ಮ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ತುಂಬ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ವಿಮಲ್ ಕಶ್ಯಪ್ ಅಂತ ಲಿರಿಕ್ ರೈಟರು ತುಂಬ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಲಿರಿಕ್ ಬರೆದಿದ್ದಾರೆ ನಾನು ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಮಾಡಿಸ್ಬೇಕಾದ್ರೆ ತುಂಬ ಥರ ಟ್ರಬಲ್ ಕೊಟ್ಟು ಕೊಟ್ಟು ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ ವಿಮಲ್ ಕಶ್ಯಪ್ ಜಿಗೆ ಲಿರಿಕ್ಸ್ ಬರೀಬೇಕಾದ್ರೆ ದಿಸ ಅಪ್ಡೇಟ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೆ ಅಪ್ಡೇಟ್ ಮಾಡಿ ದಿಸ ನನಗೆ ಕ್ಯಾ ಲಿಖ್ಯಾ ತುರ್ ಪೂರಾ ಅಪ್ಡೇಟ್ ಕ್ಯಾ ಅವ್ರ ಮೇರೆ ನಮ್ಮ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ನ ಇಬ್ಬರು ಕುತ್ಕೊಂಡು ಡಿಸ್ಕಸ್ ಮಾಡಿ ಮಾಡಿ ಟೈಮ್ ತೊಗೊಂಡು ಒಂದು ಒಳ್ಳೆ ಮ್ಯೂಸಿಕಲ್ ಆಲ್ಬಮ್ ಮಾಡಿದೆ ಸರ್ ಅದಕ್ಕೆ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಟೀಮ್ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಎಲ್ಲ ಕೂಡ ಎಲ್ಲ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿದ್ದೀವಿ ಇದೊಂದೇ ಸಾಂಗ್ ಅಂತಲ್ಲ ಸರ್ ಅನ್ನು ಮೂರು ಸಾಂಗ್ ಇದೆ ತುಂಬ ಸೂಪರ್ ಆಗಿದೆ ಬಟ್ ನೀವು ಕೇಳಿದ ತಕ್ಷಣ ಒಂಥರ ಗೂಸ್ ಬಂಪ್ ಬರೋ ಸಾಂಗ್ಸ್ ಇದೆ ಬಟ್ ನೀವು ಲವ್ ಸಾಂಗ್ ನೋಡಿರ್ತೀರ ಬಟ್ ಸಿನಿಮಾ ಟೀಸರ್ ಟ್ರೈಲರ್ ಬಿಟ್ಟರೆ ಅದಕ್ಕೂ ಇದಕ್ಕೂ ಸಂಬಂಧನೇ ಇರಲ್ಲ हम तो हमारा काम कर लिया है लेकिन लोगों को अच्छा लगना चाहिए बहुत इम्पोर्टेंट है सो वी होप दैट एवरीवन विल लाइक द सॉन्ग एंड एन्जॉय इट वी लाइक देम टू एन्जॉय बिकॉज इट्स आवर ड्यूटी टू एंटरटेन आवर ऑडियंस सो आई होप एवरीवन विल लाइक दिस सॉन्ग एंड शेयर इट एज मच एज पॉसिबल सो दैट वी कैन रीच मोर एंड मोर पीपल सो ಕರ್ನಾಟಕ ಜನ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಕನ್ನಡ ವರ್ಷನಲ್ಲಿ ಇದೇ ಸಾಂಗ್ ಅಂಕಿತಾ ಕುಂಡು ಅವರು ಸಖತ್ತಾಗಿ ಹಾಡಿದ್ದಾರೆ ಸೊ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡ್ಬೋದು ಸಾಂಗ್ ಸೊ ನಾವು ಇವತ್ತು ಮುಂಬೈಯಲ್ಲಿ ಬಂದು ಇಲ್ಲಿ ಮುಂಬೈ ಜನ ಎಲ್ಲರೂ ಹಿಂದಿ ವರ್ಷನ್ನ ಸಿಕ್ಕಾಪಟ್ಟೆ ಇಷ್ಟಪಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಸೊ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಅಂಕಿತಾ ಕುಂಡು ಅವರು ಹಾಡಿರೋದು ಕೂಡ ಎಲ್ರಿಗೂ ತುಂಬ ಇಷ್ಟ ಆಗುತ್ತೆ ಸಾಂಗ್ ಅಂತೂ ನನಗೆ ಇಷ್ಟ ಆಗಿದೆ ಪರ್ಸ್ನಲಿ ಸೊ ನಿಮಗೂ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಇಷ್ಟ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂದ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀನಿ ಸೊ ನೋಡಿ ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡಿ ಹಂಡ್ರೆಡ್ ಆರ್ಟ್ ಸರ್ಜರಿಸ್ ಸೊ ಇಸ್ ಎ ಸಚ್ ಎ ಗ್ರೇಟ್ ಹ್ಯೂಮನ್ ಸರ್ ಸೊ ಇಟ್ ವಾಸ್ ಲಕ್ಕಿ ಟು ವರ್ಕ್ ವಿತ್ ಸರ್ ಅಚ್ಚಾ ಇನ್ಸಾನೇ ಬಟ್ ಗಾನಾ ಬಹುತ್ ಅಚ್ಚಾ ಸರ್ ಅಂಡ್ ಮೇರೆ ಕಂಪೋಸರ್ ಬಿ ಬಹುತ್ ಅಚ್ಚಾ ಕಂಪೋಸ್ ಕಿಯಾ ಅಂಡ್ ಮೇರೆ ಲಿರಿಕ್ ರೈಟರ್ ಬಿ ಬಹುತ್ ಅಚ್ಚಾ ದಿಖಿಯಾ ಅಂಡ್ ರಮೋಲ ಉಸ್ಕೋ ಬಿ ಅಚ್ಚಾ ದಿಖ್ತಾ ಮೇರ ವೆಂಕಟೇಶ್ ಅಣ್ಣ ಕೋಪ್ರೊಡ್ಯೂಸರ್ ಬಹುತ್ ಅಚ್ಚಾ ಕಿಯಾ ಮೇರೆ ಕಲಿಗೌಡ ಜಿ ಎ ಓ ಬಿ ಬಹುತ್ ಅಚ್ಚಾ ಪೂರಾ ಟೀಮ್ ವರ್ಕ್ ಕಿಯಾ ಸರ್ ಕೇಸ ಸರ್ ಗಾನಾ
अच्छा तो बहुत बढ़िया सर, आप इमोशनल भी लग रहे हैं, इमोशनल भी लग रहे हैं सर। और प्रॉपर हिंदी सॉन्ग ऐसा देखते सर, खुश होते सर। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, आई एम वेरी बिग फैन ऑफ पलक मुचल मैम, वी आर वेरी ब्लेस्ड टू वर्क ऑन हर सॉन्ग्स एंड वो बड़े बड़े स्टार्स को लिए भी गाना गा लिया है, ये डेब्यू मूवी के लिए सपोर्ट कर रही गाने के थ्रू, सो वी आर वेरी ब्लेस्ड एंड वी आर वेरी थैंकफुल टू पलक मुचल मैम। एंड आप सब लोगों को अच्छा लगा तो then song is good, that means so we are happy that we hope you all like the song and please share and with your friends and family and support us. मैं last time मैं बोली मैडम फिल्म क्या ना ट्रेलर रिलीज होने के बाद पता होता है सर मैडम, बहुत अच्छा आ गया मैडम, एक आफ्टर ट्रेलर यूल कम टू नो वर्ड्स there is I can assure you madam this movie has something a beautiful melody songs, another two Kunal sir has sung it is something on pathos song and romantic song bahut acha hai madam usko bhi release karte hai trailer bhi release karte hai bahut acha hai madam pura team work kiya pura team work we used to sit and we used to discuss okay aisa karna aisa hota hai pura team work madam next month सोचता वेंकटेश अण्णा बात करो ना, नहीं मैं क्या है ये इसका साथ में क्यों नहीं बोलो तो उसका वो स्क्रिप्ट जो है ना स्क्रिप्ट देखे स्क्रिप्ट का वो मेरे को बहुत अच्छा लगा, बाद में सब लोग डिस्कशन किया इसके बारे में, बाद में वो लोग सांग किसे मतलब ये सेलेक्ट करना बोल के ये लोग जावेद अली साहब सबके सबसे जो है ना ये लोग सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद में पालक मंचल की इतने रही सब लोग आप लोगों को मालूम है पालक मंचल ऐसे सबसे नंबर वन ग्रेट सिंगर, उसके हिसाब से मैं लोग सभी इसको कॉपरेशन दिया और आप ये उम्मीद करता हूँ सब लोग इसको सपोर्ट करना है, मैं भी एक्चुअली वो मेरा व्हील चेयर हूँ एंड मैं प्रोड्यूसर है, ये मल्टी मतलब बहुत बड़ा फिल्म था उसमें सक्सेस भी हो गया है, उसके बाद में वो रिलीज हो गया पहले वो था उसके बाद में राय दुर्गा एक किया है वो सिंसियर होकर पढ़ा है बट नाटक रिलीज अभी रिलीज करना है, उसके बाद में इसका एक राय रे चल के मतलब वो भी इसका है वो भी रिलीज करना है, अभी ये फिल्म जो है ना सब लोग आप लोगों को मतलब जो भी ऑडियंस है उन लोगों को यही रिक्वेस्ट करता हूँ ये फिल्म का मतलब बहुत सपोर्ट करके इसको हिट करना उनके हम सब लोगों को प्रार्थना रिक्वेस्ट जी इसमें 5 गाने हैं 5 अलग अलग गाने हैं और अगस्त संतोष जी ने बहुत सारी कंपोजिशन बनाई इसके लिए मैं बोल दूँ विमल जी को यू शुड राइट गर्ल मिस गर्ल फीलिंग सो इट वुड ओके ये ड्रीम सीक्वेंस सॉन्ग था जो हम लोगों ने देखा था कि वो लाइफ में तब्दीलियाँ आ रही हैं फेस पे सब कुछ बदल रहा है तो उसको लग रहा है कि कुछ तो हो रहा है कहीं पर मेरे साथ में तो वो उसको ब्लेम कर रही कि ये सबका कारण तुम्ही हो गया तो ये इन्होंने बस इतना बताया मुझे फिर बोला आप फ्रीडम है आप इसके ऊपर गाना बना कर तो हम लोगों ने प्रयास किया अच्छा सा अलग जी ने बहुत प्यारा गाया भी अभी भी इसको इतना अच्छा चेंज करे बाकी गाने सब मेलोडियस गाने पक्का मैडम आई कैन अश्योर यू म्यूजिकल इट मूवी भी और तीन सॉन्ग है बहुत अच्छा है कुणाल सर का कम बैक सॉन्ग है और पाता है एक रोमांटिक है बहुत अच्छा है मैडम पलक मैडम है ना बहुत अच्छा है मैडम ओ शी नेवर थॉट मी एज अ न्यू कम्बर शी ओके शी टोल्ड ओके यू नॉट न्यू कम्बर गाना अच्छा ना हम गाना अच्छा है काम करना अच्छा ऐसा किया बहुत अच्छा है मैडम वो बड़ा सिंगर है आई थिंक
she's such a good human means she'll spend her half money to some charity, art surgery, such a great human. I'm so fan of her because she does so social work for many people. और कनाडा में भी बहुत दो तीन सॉन्ग्स हैं, मतलब वो भी जो मतलब रिकग्निज्ड सिंगर सॉन्ग किया है सोनगम सर. बिफोर कमिंग दिस वी हैड टू ये करना था और लॉन्च करना था बिकॉज सब टाइम इसके लिए शॉर्ट के लिए वो वी आर पोस्टपोन टू एट वी आर गोइंग टू डू दिस. ओके सो वी रिक्वेस्ट वंस अगेन ऑल ऑडियंस सर जी कन्नड़े एक मिनट बोलिए बोलू क्या बहुत अच्छा गाना. उसके बाद एक वीक में गाना रिकॉर्ड किया. आई एम ब्यूटीफुल वॉइस, आई नीड टू वर्क विथ हर. अच्छा मैम, अच्छा, आई थिंक दिस सॉन्ग इज समथिंग ब्यूटीफुल सॉन्ग. क्या ना सर, फर्स्ट वी रिकॉर्डेड दिस सॉन्ग इन कन्नड़ा.